हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम है जाबिर और आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको याद दिला दूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आयुर्वेदिक और एलोपैथिक और हेल्थ रिलेटेड वीडियोस से आप अपडेट रहें। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा एम्ब्रोकैल टी सिरप के बारे में है, जो कि कल्सिया फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का प्रोडक्ट है। और इसका मैं आपको यूज बताऊंगा, साइड इफेक्ट भी बताऊंगा, इसका रेट क्या है, ये सब कुछ आपको बताने वाला हूं। और ये एक कफ सिरप है, तो इसका रिव्यू मैं आपको देने वाला हूं। वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा प्लीज। फ्रेंड्स, ये 100 ml में अवेलेबल है मार्केट में और सिरप का नाम है एम्ब्रोकैल टी कफ एक्सपेक्टोरेंट। ये एक कफ सिरप है और ये एक कल्सिया फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का प्रोडक्ट है। इसको मार्केट कर रही है कल्सिया फार्मास्यूटिकल्स और इसका जो रेट है वो है 58 रुपीज। कोई भी दवाई लेने से पहले एक बार आप ध्यान दें वो दवाई एक्सपायर ना हो, इस चीज का आपको ध्यान रखना चाहिए। और फ्रेंड्स, इसकी कंपोजिशन की बात करें, 5 ml में जो डाला गया है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, 15 mg और टर्बिटोनाइट सल्फेट 1.25 mg और गफनाइसिन 50 mg और मेंथोल 1 mg। ये इसके अंदर 5 ml में ये कंपोजिशन डाला गया है और ये 4 केमिकल से मिलाकर के तैयार किया गया है। ये एक इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया है। ये दवाई जेनेरिक दवाई है, ये स्टैंडर्ड की दवाई नहीं है, लेकिन फिर भी जेनेरिक होते हुए भी इस दवाई का बहुत अच्छा रिजल्ट देखा गया है। क्योंकि दोस्तों, जेनेरिक कंपनीज भी मसाला जो होता है, जो केमिकल होता है, वो अच्छा ही डालती हैं, ऐसी बात नहीं है। और जो कल्सिया फार्मास्यूटिकल्स कंपनी है, इसके जितने भी प्रोडक्ट हमने देखे हैं, डॉक्टर्स ने देखे हैं, वो इसका अच्छा ही रिजल्ट बताते हैं। तो फ्रेंड्स, कंपोजिशन मैंने बता दिया और इसको हम यूज कर सकते हैं बलगम वाली खांसी के लिए, सूखी खांसी के लिए, अस्थमे के लिए और फेफड़ों की एलर्जी के लिए, सर्दी लग जाए, खांसी हो जाए, उन सब को ये ठीक करने में काम करती है। और इस दवाई को आप ज्यादा छोटे बच्चों को ना दें, आप बड़ों के लिए ये यूज किया जाता है। इसका 5 ml अगर कफ ज्यादा है तो दिन में 3 बार, कफ कम है तो दिन में 2 बार, खाना खाने के बाद गर्म पानी के साथ मिला करके, बराबर मात्रा में पानी मिला करके इसको आप ले सकते हैं। और इसके अंदर जो कंपोजिशन है एम्ब्रोक्सोल और मेंथोल, ये सब कफ को काटने में बहुत मदद करते हैं। दोस्तों, एक बार इसको आप इस्तेमाल करने से पहले, प्रयोग में लाने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ले लें। उसके बाद इसको नज़दीकी मेडिकल केमिस्ट से परचेज करके आप इसको इस्तेमाल करें। अगर इससे कुछ साइड इफेक्ट भी हैं इस सिर्फ के, साइड इफेक्ट जैसे कफ ज़्यादा बढ़ जाना, फेफड़ों में एलर्जी महसूस होना, वोमिटिंग का मन होना, दस्त लग जाना, ये सब इसके, या फिर शरीर पे, बॉडी पे लाल लाल दाने हो जाना, ये सब इसके रिएक्शन हैं, इसके साइड इफेक्ट हैं। तो यूज करने से पहले, इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह ले लें। और अगर आपको इससे रिएक्शन या होता है या फिर आपको साइड इफेक्ट होता है तो अपने डॉक्टर से ट्रीट कराएं। ये कल्सिया कंपनी का लोगो है, ये इंडिकेट करेगा कि आपने कल्सिया कंपनी का एम्ब्रोकैल टी ही परचेज किया है। बाकी फ्रेंड्स, मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। अगर कुछ रहता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में करें, मैं आपको पूरी हेल्प करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।